देखिए, मैं हम्म। गीता पांडे बोल रही हूँ, गुरु भिलाई छत्तीसगढ़ से। हमारी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब रहती थी, लेकिन अभी 2 महीने से मैं आस्था केसरी पी रही हूँ। उससे हमें बहुत राहत है और हम नेबुलाइजर दोनों टाइम लेती थी, तीनों टाइम, लेकिन अभी हम कुछ नहीं ले रहे हैं। आपकी दवाई खाने से हमको बहुत राहत है। जो कोई आस्था केसरी की मतलब पीना चाहे वो लेके पिए, बहुत ज़्यादा आराम है। हमको तो बहुत मतलब सब कुछ छूट गया है। मैं अभी यही पी रही हूँ और सब